निर्माण करणाऱ्या विरुद्ध कायदेशीर कारवाई करण्याची व्यापारी कमिटीची मागणी परभणी शहरातील राष्ट्रीय प्रतीक असलेले सय्यद शहा तुराबुल् हक आले यांच्या उडसास एकशे सतरा वर्षाची परंपरा असून देशातून कानाकोपऱ्यातून श्रद्धालू भाविक व व्यापारी येत असतात जिल्ह्याचा एकमेव फेस्टिवल असून जिल्ह्यात जिल्ह्यातील हिंदू व मुस्लिम बांधव सर्व जाती धर्म बांधव येत असून जातीय तेल निर्माण करून भावना दुखावणाऱ्यांना विरुद्ध कायदेशीर कारवाई करणाऱ्याची सय्यद शहा तुराबुल हक रेमतुल्ले संचालित उरुज व्यापारी कमिटीच्या वतीनं निवासी उपजिल्हाधिकारी अनुराग ढालकरी ढालकर यांच्याकडे केली मागणी या निवेदनाद्वारे माजी नगरसेवक तथा व्यापारी उर्स कमिटीचे अध्यक्ष सय्यद मु मुमान हुसेन खौसर उपाध्यक्ष हाशमी सचिव कोषाध्यक्ष मोहम्मद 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 इब्राहिम शेख शेख इस्माइल उपिभागीय पुलिस अधिकारी शहर प्रतिनिधि शहर पुलिस निरीक्षक नवा मुंडा पुलिस निरीक्षक नानलपेट पोलिस निरीक्षक ग्रामीण पुलिस निरीक्षक कोतवाल देना कलेक्टर साहब को उस व्यापारी संगठना की जानिब से उर्स में जो जो शांति का प्रतीक है जो कौमी यकजहती का प्रतीक है जहाँ पर हिंदू मुसलमान सिख ईसाई तमाम धर्म के लोग आते हैं और उत्साह जो है तो खुशी के साथ मनाते हैं लेकिन शहर का वातावरण ख़राब करने के लिए यहाँ के कुछ समाज कंटक लोग इस को ख़त्म करने की नीयत से या जातीय तैय निर्माण करने के घर से या हिंदू मुसलमानों में नफरत पैदा करने के लिए यहाँ पर बसमत रोड पर हज़ारों की संख्या में लोगों को जमा करके मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफरत पैदा की जा रही है इसी तरह से उर्स में भी जो लोग जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं भगवे दस्तियाँ लहरा रहे हैं और मुस्लिम लड़कियों को खास तौर पर छेड़ रहे हैं हम इस तालुक से यहाँ पर कलेक्टर साहब को निवेदन दिए हैं इसकी हम निंदा करते हैं और कलेक्टर साहब जो और प्रशासन से ये निवेदन करते हैं कि इस पर फौरन से फ़ौरन रोक लगाई जाए कोई भी समाज का समाज कंटक है उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए ये हमारी ये तो गुजारिश है और ख़ास तौर पर जो कल पेड़गांव रोड पर जो घटना हुई जो मोहसिन नाम इस शख्स को जो ऑटो ड्राइवर रिक्शा था उसको रोक कर ये कहा गया कि रिक्शा खाली है क्या उसने सवारी की घर से धंधे के घर से उसने कहा कि खाली है जब उनको अंदाजा हो गया कि ये मुसलमान है तो उसको रोक कर दस बारह लोगों ने बेहद जानलेवा हमला किया उस पर और हमारे मालूम के हिसाब से वो तो बच्चा सरकारी दवाखाने में एडमिट है बहुत उसको सर पर छाती पर पैरों पर मार है बेसुख था रात में हम जाकर देखे हमें ये भी इतना मिली है कि वो जो लोग मारने को आए थे पेड़ रोड पर मोहिदी नामी में शस्त को बच्चे को वो उसको कह रहे थे कि जय श्री राम का ना, नारा बोल उसने नहीं बोला तो उसको मारपीट की गई और अभी तक हमारे इल्म के हिसाब से किसी को अटक या अरेस्ट नहीं किया गया है उसके प्रूफ के तौर पर हमारे पास उनके संबंधित लोगों के पास गाड़ी मोटरसाइकिल का नंबर जो जो मोटरसाइकिल बुलेट बुलेट है उसका नंबर भी संबंधित लोगों के पास है मेरे प्रशासन से गुजारिश है कि वो बुलेट गाड़ी का नंबर लेकर आरोपियों को जल्द से जल्द पकड़ें और शहर की शांतता को और बरकरार रखें शुक्रिया परभणी शहरातील सय्यशाह तुराबुल हक रहमतुल्ला आले से यांची परंपरा जे आपण तुरत्वी नावाने ओळखित होत त्या दर्ग्याला जवळपास एकशे अठरावा वर्ष चालू आहे सन्मानाने सगळे जाती धर्माचे बांधव तिथे येत असतात श्रद्धालू येत असतात देशातून भाविक किंवा व्यापारी वर्ग कानेकोपऱ्यातून येत असतो आणि आपला ऊर्सात प्रारंभ होते आणि तो एक जिल्ह्यात एक फेस्टिवल असल्यामुळे आपण त्या पद्धतीचा आनंद घेत असतो विविध प्रकारे तर ही जी घटना हे दोन चार दिवसापासून निमित्त जे काही होत आहेत जो कोणी असेल समाजकंटक कोणा समाजाचा असो त्याला प्रशासनाने गया न करता त्याच्यावर कायदेशीर कारवाई करावी अशी आमची व्यापारी ऊर्स कमिटीच्या वतीने मागणी आहे मग जो कोणी असो राजकीय असेल सामाजिक असल किंवा कोई हे असेल त्याच्यावर योग्य ती कारवाई करावी कारण तेळ निर्माण करून दोन्ही समाजामध्ये द्वेष निर्माण करण्याचा प्रयत्न चालू आहे याबद्दल आम्ही आज रोजी उपजिल्हाधिकारी ढालकरी मॅडम यांना